नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस YouTube चैनल मेडिसिन न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में, सिरप के बारे में, जिसका नाम है एल्हिस्टमोंट सिरप। एल्हिस्टमोंट सिरप बहुत ही बेहतरीन सिरप है। इसका नाम आपने पहले भी सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने पहले भी इसका इस्तेमाल किया होगा और बहुत सारे लोग इस्तेमाल करने वाले होंगे, तो उन्हीं के लिए आज हमने इस वीडियो को बनाया है। बात करेंगे एल्हिस्टमोंट सिरप के बारे में, तो एल्कम कंपनी का जाना माना प्रोडक्ट है, जानी मानी मेडिसिन है। ये सिरप आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पर मिल जाएगा, कहीं से भी आप इसे खरीद सकते हैं। दोस्तों, बहुत सारे बच्चों को जुकाम की समस्या होना, छींके आना या फिर चेस्ट में बलगम होना, खांसी होना, ये सारी समस्याएं रहती हैं। तो अगर आपके बच्चे भी ये सारी समस्याओं से पीड़ित है तो ये वीडियो आप ही के लिए है। हमारी इस वीडियो को अंत तक, इनकी लास्ट तक जरूर देखें। बात करेंगे एल्हिस्टमोंट सिरप के बारे में, तो ये सिरप आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पर, रिटेल शॉप पर आसानी से मिल जाएगा, कहीं से भी आप इसे खरीद सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है, ऑनलाइन भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, मंगवा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, बात करते हैं एल्हिस्टमोंट सिरप के बारे में। तो अगर किसी भी बच्चे को किसी तरह का जुकाम है, छींकें आ रही हैं, तेज़ जुकाम है, नाक बह रही है, चेस्ट में बलगम है, खड़खड़ की आवाज़ आती है खांसते समय, खांसी लगी हुई है, इन सारी समस्याओं में आप लोग इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बच्चे के कोल्ड को पल भर में गायब कर देती है और बहुत ही जल्दी रिलीफ दिलाती है। दोस्तों, कोल्ड की ये बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है। इसका लगातार इस्तेमाल किया जाए तो कोल्ड को ये जड़ से ख़त्म कर देती है, हमेशा हमेशा के लिए। बात करेंगे दोस्तों इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में, तो लिवोसिट्रिजिन डिहाइड्रोक्लोराइड के साथ इसमें 2.5 mg डला हुआ है, मोंटेलुकास्ट 4 mg में डला हुआ है। दोस्तों, ये जो दोनों कंपोनेंट है बहुत ही बेहतरीन है। ये कफ को बाहर निकालते हैं, साथ में कोल्ड को ख़त्म करते हैं, एंटीबैक्टीरियल है, बहुत ही बेहतरीन सिरप है। दोस्तों, बच्चे को किसी भी तरह की शरीर में खुजलाहट की समस्या है, वहाँ पर भी आप लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कंपनी की बात करें तो दोस्तों, एल्कम फार्मास्यूटिकल कंपनी का ये बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। अब बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में, तो 49 रुपीज़ में आपको ये मेडिसिन 30 ml की सिरप कहीं से भी मिल जाएगी, कहीं से भी आप इसे ख़रीद सकते हैं। एक्सपायरी की बात करें तो 2 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। अब बात करेंगे इसका यूज़ करने का क्या तरीका है। तो दोस्तों, बच्चे के वेट के हिसाब से, बच्चे की एज के हिसाब से आप अपने डॉक्टर से प्रेस्क्रिप्शन ले सकते हैं। डॉक्टर आपको प्रेस्क्राइब करेंगे कि आपको किस तरीके से बच्चे के लिए इसका सेवन करना है, उस तरीके से आप बच्चे को इसका सेवन करवा सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, जय।